अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि हम सब के रोज़े बहुत अच्छे गुजरें। अल्लाह ताला हमारी इबादत कबूल फ़रमाए और हम सबको सारे रोज़े रखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुमा आमीन। तो मैं एक तो सबसे पहले जो भी मेरे नए सब्सक्राइबर्स मेरे चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं, मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन रहे हैं, उनको मोस्ट मोस्ट वेलकम। और मैं आजकल अपने व्लॉग जो है वो सहरी से स्टार्ट कर रही हूँ। तो अभी सहरी का टाइम है और आपने देखा होगा कि मेरी सहरी अफ्तारी बहुत ही सिंपल सी होती है। तो अभी हम दोनों हस्बैंड वाइफ जो हैं वो सहरी करने लगे हैं और सहरी करने के बाद मैं सुबह आपसे मिलती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ कुछ। अच्छा जी, सबसे पहले तो अभी सुबह का टाइम है और उठते ही घर के कामों की टेंशन स्टार्ट हो जाती हैं। बल्कि टेंशन नहीं होती, काम करने होते हैं तो ज़ाहिर है फिर इंसान जितना जल्दी हो कोशिश करता है कि वो सारे काम कंप्लीट हो जाएं। अच्छा जी, रात मैंने आपसे एक बात की थी कि मैंने आपसे कुछ बात करनी है। एक्चुअली बहुत सारे जो मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे अभी ज्वाइन कर रहे हैं, तो बार बार मुझसे क्वेश्चन पूछे जा रहे होते हैं, आप कहाँ से हैं, आपका नाम क्या है, आप कहाँ रहती हैं। तो मैं आप सबको एक बात बता दूं कि मैं बहुत बार बता चुकी हूं, मैं अपना डिटेल में इन्फो वीडियो भी बना चुकी हूं। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ आप लोग देख लीजिएगा। मैं लिंक दे दूंगी ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। कोशिश करूंगी कि कमेंट में भी पिन कर दूं, तो आप लोग देख लीजिएगा। और रोज़े जो हैं वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। तो अभी बस मेरी मेड गई है काम करके और किचन में मैं आई हूँ, तो आप देखें घर बस बिखर जाता है, बिखेर के चली जाती है। तो फिर मुझे सारा खुद ही सेट करना पड़ता है। और अभी मैं किचन में आई हूँ तो दूध वाले अंकल जो हैं वो दूध भी देकर चले गए हैं। मैंने थोड़ी देर पहले जो है वो कीमा निकाल कर भिगो दिया था क्योंकि मैं आज कीमा आलू बनाऊँगी। और बस छोटे मोटे घर के काम चलते रहे। आजकल की रूटीन है वो ऐसे ही चल रही है। कुछ भी इतना ज़्यादा ख़ास नहीं हो रहा या कुछ भी इतना चेंज नहीं हो रहा। सबके घरों में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सेम रूटीन चल रही है। सहरी की अफ्तारी की तैयारी होती है, इबादत होती हैं। तो आजकल के जो व्लॉग्स हैं ना, रमज़ान के व्लॉग्स, वो मोस्टली ऐसे ही आएंगे। तो प्लीज़ आप लोग इस चीज़ को समझें। आप लोगों को जिनको भी मेरी रूटीन देखना अच्छी लगती है, मेरी सिंपल सी रूटीन है, कुछ भी ख़ास नहीं होता। जैसे हर घर में होता है, जैसे सारी हाउस वाइफ्स हैं वैसे मैं भी हूँ। मेरी भी वही रूटीन होती है, अपने घर की कुकिंग की, घर के काम की, कभी कभार बाहर की भी। तो यही सब चलता है। तो होप सो आप अंडरस्टैंड करेंगे इस चीज़ को। और आप लोग मुझे इतना प्यार करते हो, सपोर्ट करते हो, यकीन करें कि रोज़े के साथ आप सब ये चीज़ समझ सकते हो कि सहरी में, अफ्तारी में और पूरे दिन की रूटीन शेयर करना इतना इजी नहीं होता। लेकिन जब भी मैं आप लोगों के इतने प्यारे कमेंट्स पढ़ती हूँ, मुझे इतनी एनर्जी मिलती है, मोटिवेशन मिलती है। तभी मैं आपको बार बार कह रही होती हूँ कि आपको अच्छी लगती हैं, आप लाइक किया करो, आप मुझे कमेंट किया करो। और मैं कोशिश करती हूँ मैं सबके कमेंट्स का रिप्लाई करूँ। जब भी जितना भी मुझे फ्री टाइम मिलता है मैं बैठ के आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, रिप्लाई करती हूँ। और अगर नहीं कर सकती हूँ तो मैं हार्ट ज़रूर देती हूँ। इट मीन्स कि मैंने आपका कमेंट पढ़ लिया है। तो होप सो कि आप सब इस चीज़ को अंडरस्टैंड करोगे। मैं सबकी बात नहीं कर रही, कुछ की बात कर रही हूँ। तो चलें जी, अब आ जाते हैं कि आज इफ़्तार में क्या बन रहा है। आज एक तो मैं 6 बजे मैंने स्टार्ट किया क्योंकि ना अगेन मुझे बहुत बुरा हेडेक हो रहा था, तो मेरे सर में बहुत दर्द था। लेकिन यह है कि इफ़्तार तो करना था और मुझे बाहर का बहुत कम होता है कि मैं जाऊँ, मुझे घर का ही अच्छा लगता है मोस्टली। तो आप इफ़्तार में मुझे कम ही देखोगे। जाएंगे तो सही इंशाल्लाह ताला सहरी और इफ़्तारी करने, लेकिन आप कम ही देखोगे मुझे। अच्छा जी, उसके बाद कीमा मैंने बना लिया और अब मैं पकोड़ों के लिए आलू काट रही हूँ और प्याज काट रही हूँ क्योंकि हमारा जो इफ़्तार होता है वो पकोड़ों के, चटनी और शरबत के बगैर इनकम्प्लीट होता है। हर घर का अपना सिस्टम होता है, हर घर में अपनी चीज़ें बनती हैं। मेरे घर में ना ये चीज़ें मस्ट बनती हैं क्योंकि हम हस्बैंड वाइफ की बहुत ही फेवरेट हैं ये सब। तो बस वो बेसन मैंने भिगो दिया था और आलू और प्याज और ये सारी चीज़ें भी मैंने काट ली। अब उसके बाद मैं बनाने लगी हूँ जामे शीरी।
उसमें मैं नींबू डाल रही हूँ और उसके साथ एक टैंग बनेगा। टैंग जो है आज मैं बनाऊँगी मैंगो फ्लेवर में, क्योंकि वो मेरे हस्बैंड को अच्छा लगता है तो मुझे भी अच्छा लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो आज मैं वो बनाऊँगी और उसके बाद आज एक फ्रूट चाट भी बनाऊँगी। अच्छा, एक और बात, ये जो सामने आपको वाटरमेलन नज़र आ रहा है, आज दूसरा दिन है और मुझे इसको काटने का टाइम नहीं मिल रहा, तो आज भी टाइम नहीं मिला। अब मैं इफ़्तार के बाद या फिर कल के इफ़्तार में इसको काटूँगी। तो अच्छा, अभी एक और बात मैं आपको बताऊं कि अभी मैं बनाने लगी हूँ फ्रूट चाट, और आप देखें कि कैसे झटपट इसमें बनता है। तो बार बार मुझे क्वेश्चन आ रहे होते हैं आप इसका रिव्यू दें, तो आज मैंने ना ये जो बड़े साइज़ वाला है, इसका जो टूल है वो मैंने लगाया है, और आप देखें मैंने फ्रूट्स को काट लिया था सबको, और उसके बाद झटपट से मैंने इसमें बना लिया, क्योंकि आपको पता है 6 बजे मैंने स्टार्ट किया, 7 बजे से पहले मुझे सारी तैयारी कंप्लीट करनी थी, मेरे पास सिर्फ 1 घंटा था। जितना जल्दी हो सका और जितना हो सका अल्हम्दुलिल्लाह उसमें बहुत अच्छा बन गया। और जब भी फ्रूट चाट बनाएं तो उसमें ऑरेंजेस यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो मैं ऑरेंज फ्लेवर का टैंग लेती हूँ। उसमें जो है नमक, चाट मसाला और थोड़ी सी चीनी ऑप्शनल है, डालें ना डालें, शक्कर, हनी कुछ भी डाल दें। तो वो डालने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ। इसके एक तो इसमें बहुत ही थोड़ा सा तुर्श सा फ्लेवर आ जाता है, दूसरा फ्रूट आपका अगले दिन तक भी काला नहीं होता, बिल्कुल ठीक पड़ा रहता है। तो ये आप ट्राई कीजिएगा, जिन्होंने नहीं की ज़रूर कीजिएगा। मैं तो बहुत सालों से ऐसे ही बनाती हूँ, बहुत अच्छी बनती है मेरी फ्रूट चाट। तो आज मैंने वैसे थोड़े से ना बड़े वाले पीसेस काटे थे, मेरा बहुत छोटा करने को दिल नहीं चाह रहा था, क्योंकि फ्रूट ऑलरेडी इतना अच्छा भी मिल नहीं रहा। तो बस अभी मैं पकोड़े बनाने लगी हूँ, साथ जो है कीमा भी भून रही हूँ। तो जल्दी में ऐसे ही होता है। आप मुझे बताइएगा कि आपके घर में भी यही हाल होता है या सिर्फ मेरे घर यही चल रहा होता है? तो कमेंट करके मुझे ना ज़रूर बताइएगा कि आपके घर भी क्या इसी तरह होता है। तो बस अब मैं दोनों जो चूल्हे हैं मेरे बर्नर हैं, एक पे मैं कीमा भून रही हूँ, एक पे मैं पकोड़े बना रही हूँ, ताकि जल्दी जल्दी ये जो है काम मेरा कंप्लीट हो जाए। और आपको मैं एक मज़े की बात और बताऊं कि जब मैं काम कर रही थी ना, मैं इतने जल्दी में थी तो मैं कैमरा जो है वो ऑफ़ करना भूल गई थी। तो थोड़ी देर के बाद मैंने देखा तो मेरे हस्बैंड क्या कर रहे थे आपको मैं दिखाती हूँ अभी। तो आपने देखा कि ये क्या हो रहा था, मुझे पता ही नहीं, मैं अभी एडिटिंग कर रही हूँ तो मैंने देखा, और मैंने कट नहीं किया कि नहीं मैं आपके साथ शेयर करूँगी। पता नहीं ट्राइपॉड पे शायद था, उन्हें लगा कि कैमरा ऑन होगा या क्या, मुझे पता ही नहीं था, मैंने बाद में देखा। तो बहरहाल ये है कि टाइम पे इफ्तार तैयार हो गया। अल्लाह ताला बहुत मदद करते हैं, जितनी भी हम जो है वो जितना भी हम लोग लेट हो जाएं जो कर लें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला मदद करते हैं। तो चलें जी, मैं अपने इफ्तार कंप्लीट कर लूँ, फिर मैंने जाना है थोड़ी सी शॉपिंग करने, घर की ग्रॉसरी वगैरह लेने, फिर मैं वहाँ पे आपसे मिलती हूँ। तो जी हम लोग आए हैं, थोड़ी सी ग्रॉसरी करनी थी, थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो घर में ख़त्म हो गई थी, और आपको पता है मैं मोस्टली जो है वो वीकली शॉप ग्रॉसरी करती हूँ। अभी रोज़ों की वजह से भी मैं ज़्यादा थोड़ी बहुत मैंने मतलब वीकली जा जा के कर ली थी, या हस्बैंड को भेज के चीज़ें मंगवा ली थी, लेकिन डेफ़िनेटली कुछ ना कुछ घर में ख़त्म हो ही जाता है। तो वो फिर मैं अभी लेने आई हूँ, कुछ घर की छोटी मोटी चीज़ें जो हैं वो मैंने लेनी थी। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ दिखाऊँ, आज ना मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगी, और पहले मैं सोच रही थी लूँ या ना लूँ। ये देखें आप, गार्लिक जो होता है, गार्लिक पील करने के लिए, क्रश करने के लिए। तो पहले ना मैं ही सोच रही थी मैं लूँ या ना लूँ, फिर मैंने देखा तो सिर्फ़ और सिर्फ ना ये 28 रुपीज़ का था। तो मैंने सोचा कि चलो ठीक है ये तो बहुत ही सस्ता है, इतना ज़्यादा महंगा नहीं है, और मुझे नई चीज़ें ट्राई करने का शौक़ है, मैं इसलिए लेती हूँ।
और रोल पट्टी मैंने 2 ली हैं, एक ये ली, एक बाद में ले ली थी, क्योंकि अभी मैंने आस पड़ोस में इफ़्तार वगैरह भी बना कर देनी है। और मैंने ना इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं बनाई थी, मैंने सिर्फ इतनी बनाई थी जो थोड़े दिनों में यूज़ हो जाए और मैं दोबारा फ्रेश बना लूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा फ्रिज या फ्रीज़र भर के नहीं रखती हूँ। मैं रखती हूँ, बिल्कुल रखती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि साथ साथ फ्रेश भी चीज़ें बनती जाएँ। और आज मेरे हस्बैंड ने एक बहुत अच्छी चीज़ ली, मिचेल्स का इंजीर जो होती है उसका जैम लिया, तो इसको मैं ट्राई करूँगी, फ़र्स्ट टाइम मैंने देखा। और हाँ, ये बॉटल जो देखें, ये इस पे एक बहुत अच्छी नोज़ल सी लगी हुई थी ऊपर, तो ये मैंने ले ली ऑयल के लिए, ये भी 58 रुपये। कुछ चीज़ों की प्राइस मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि बार बार फिर मुझसे कमेंट्स में पूछा जाता है, तो इसलिए मैं बता दूँ। बाकी तो घर की जो चीज़ें होती हैं वही ली। 2 चीज़ें ये मुझे बहुत अच्छी लगी, और एक जो नया लिया वो जैम लिया। बस ये आज की नई चीज़ें थी, बाकी तो वही घर की सारी चीज़ें थी जो मैंने ली। और ग्रॉसरी करने के बाद जैसे ही मैं घर आई, सब ने इतना शोर मचाना शुरू कर दिया कि भूख लग रही है। तो रोटी मैंने नहीं बनाई थी, और आटा भी मैंने देखा तो थोड़ा था, क्योंकि अब सब आए हुए थे, तो मैंने आटा गूंद लिया। और अभी मैं आपको ये दिखाऊं, मैं अम्मी के घर सिर्फ डोर पे कुछ लेना था, मैं गई हूँ और अम्मी ने मुझे इतनी सारी चीज़ें पकड़ा दी, तो मैंने सोचा कि मैं अभी गर्म कर रही थी कि आपके साथ भी शेयर करूँ। और माएँ इतनी स्वीट होती हैं ना कि यकीन करें, बस उनका दिल नहीं भरता कि वो औलाद के लिए क्या करें। वाकई मतलब उनके साथ तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है। मैंने अभी आटा गूंदा और मैंने 2 मिनट्स भी उसको नहीं रखा, और मैंने रोटी बना रही हूँ। और आप मेरी रोटी देखें, आप उसकी शेप पर मत जाइएगा, आप देखें कितनी अच्छी बन रही है, बिल्कुल फूले हुए फुलके बन रहे हैं, परफेक्ट किस्म के। शेप इसलिए ठीक नहीं है कि मैंने बहुत जल्दी में गूंदा है, और इतने जल्दी में ऐसे ही होता है, लेकिन आप देखें मेरी सारी रोटियां बहुत अच्छी बनी हैं और झटपट सी बन गई हैं, फ़ौरन से बन गई हैं। तो साथ में चाय भी बना रही हूँ, क्योंकि हम काफ़ी थक गए और 11 बज रहे हैं अभी। और मैंने तो खैर सबको मना किया था कि अभी खाना नहीं खाएं, सैरी करेंगे, लेकिन कौन मेरी बात सुनता है। तो चलें सैरी फिर कम कर लेंगे, खाना भूख लग रही है, तो इसलिए सबको मैं भी दे रही हूँ। थोड़ा बहुत मैं भी खाऊंगी, और पहली तो मेरी प्रायोरिटी जो होती है वो चाय होती है। तो अभी मैंने जो कीमा बनाया था, तो ये अभी मैं डाल रही हूँ प्लेट्स में। ऑयल अभी नहीं निकला, लेकिन बस इनको मैं दे रही हूँ, मैं साथ खुद भी थोड़ा सा खाऊंगी। और इसके बाद पूरा किचन समेटना है, बर्तनों के ढेर हैं जो मैंने वॉश करने हैं, क्योंकि फिर सहरी का टाइम भी हो जाएगा थोड़ी देर में। तो फिर इंशाल्लाह ताला मैं अपना नया व्लॉग स्टार्ट करूँगी, और फिर कल के व्लॉग में आपसे मुलाकात होती है। होप सो कि आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा होगा तो मुझे ज़रूर ज़रूर बताइएगा। तो इंशाल्लाह ताला कल फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।